कि आया था तेरे शहर, यहाँ की हवाएं मुझे उसकी याद दिला रही थी। कि आया था तेरे शहर, यहाँ की हवाएं उसकी याद दिला रही थी। और हुआ अच्छा कि मैं अलग हो गया किसी गैर की वजह से। कि हुआ अच्छा मैं अलग हो गया किसी गैर की वजह से, वरना जनाब उसकी मोहब्बत ऐसी थी वो हमें मीठा घोलकर जहर पिला रही थी। और आया हूँ तेरे शहर, वो शब्द बोलने जो तेरे जाने के बाद लिखे हैं। आया हूँ तेरे शहर, वो शब्द बोलने जो तेरे जाने के बाद लिखे हैं। एक तेरा चेहरा नहीं था मेरी आंखों के सामने, वरना हजारों चेहरे मुझे नहीं दिखे हैं। तो एक नज्म लिखने की कोशिश, तो सुनिएगा। आज भी वही सुबह वही शाम है, मिलना उसी जगह पर जहां पहली दफा मिले थे। मोहब्बत नहीं तुमसे काम है, काम कुछ ऐसा है तुम्हें किससे सुनाने हैं जो तुम्हारे जाने के बाद लिखे हैं। अब आओगी तुम मुझसे मिलने, इन चांद तारों को तो पता ही है। उस दिन आसमान भी कहेगा कि यार देखो ये दोनों एक साथ कितने दिनों बाद दिखे हैं। जब देखेगा आसमां तुम्हें मेरे साथ, तो आसमां भी हमारी मोहब्बत का गवाह होगा। उठेगा मुकदमा अदालत में तेरी मेरी मोहब्बत का, होगी तू अकेली और मेरी तरफ सारा जहां होगा। होगा फैसला मेरी तरफ का, सब मुझे वफादार और तुझे बेवफा कहेंगे, पर सबके कहने का क्या फायदा। जो है तस्वीर तेरी मेरे साथ उस पहली मुलाकात की, जो है तस्वीर तेरी मेरे साथ उस पहली मुलाकात की, यार उस तस्वीर में हम एक साथ हर दफा रहेंगे। और अब लिखने लगा हूं कुछ तेरे साथ बिताए पल, मैं मजबूर हूं, नहीं मोहब्बत करने का समय मेरे पास, मैं इस TRD की महफिल में चूर हूं। और नहीं मोहब्बत करने का समय मेरे पास, मैं इन TRD की महफिल में चूर हूं। अब ये महफिल मुझे तेरी याद दिलाती है, करके जख्म दोबारा हरे मेरे दिल के, सोए हुए तेरे जाने के गमों की नींद से मुझे जगाने के लिए बार बार हिलाती है। और फिर खो जाता हूं मैं हर अक्षर हर शाम में, फिर मजबूरन होठ लगाने पड़ते हैं मुझे जाम में। कि मैं खो जाता हूँ अक्सर हर शाम में, फिर मजबूरन होठ लगाने पड़ते हैं मुझे जाम में। फिर जब मैं जाम को होठों से लगाता हूँ, जाम में तेरे साथ बिताए पल और बोतल में न जाने मैं क्यों तुझे पाता हूँ, और बोतल में न जाने क्यों मैं तुझे पाता हूँ। और बुलाना चाहता हूँ तुझे मगर बुलाऊँ कैसे, तुम मुझे याद हो ऐसे जैसे मेरी जिंदगी हो जैसे, तुम मुझे याद हो जैसे कि मेरी जिंदगी हो जैसे। और ये सब लोग तुम्हें मेरी मोहब्बत कहते हैं, ये सब लोग तुम्हें मेरी मोहब्बत कहते हैं, इन्हें बोलने दूं या फिर चुप होने को बोल दूं। अच्छा ये बताओ, जो बांधा था धागा मैंने तुम्हें मन्नत में मांग के, मैं उसे बंधा रहने दूं या फिर खोल दूं। एक रिप्लाई होगा, हमारी सफलता राघव मैम बड़ी अच्छी पोइट रही है। उनका एक शेर था कि घुटनों पर बैठकर करते हैं इबादत, दुआ कबूल होते ही पीर बदल देते हैं। घुटनों पर बैठकर करते हैं इबादत, दुआ कबूल होते ही पीर बदलते हैं। मोहब्बत के नाम पे जिस्म से खेलकर मेरे शहर के रांझे हीर बदल देते हैं। तो मैं उनको रिप्लाई देना चाहूँगा कि उस शहर के सभी रांझे एक जैसे नहीं होते। तो मैं लिखना चाहूँगा कि हो के रकीब के रूबरू, जब अलग होने के लिए हमारी हीर अक्सर हमसे झगड़ती है। कि हो के रकीब के साथ रूबरू, जब अलग होने के लिए हमारी हीर हमसे अक्सर झगड़ती है। और लगाए जाते हैं झूठे आरोप हम आशिकों पर जिस्म से खेलने का, और लगाए जाते हैं झूठे आरोप हम आशिकों पर जिस्म से खेलने का, फिर हमें मजबूरन पीर बदलना पड़ता है और मजबूरन हीर बदलनी पड़ती है। तो एक कहते हैं कि मिडिल क्लास फैमिली, जो बच्चा होता है ना वो थोड़ा सा मतलब उसके ऊपर बहुत सारा दबाव होता है। तो एक उसके ऊपर लिखा था, हरियाणवी में होगा क्योंकि मैं हरियाणा से हूँ, एक लास्ट हरियाणा की साफ छोड़ के जाना चाहता हूँ। मैं छोटे घर का बालक, मेरे बाप माँ बापा ने मेरे तक घनियास है। मैं छोटे घर का बालक, मेरे माँ बापा ने मेरे तक घनियास है। जो खड़ा मेरे माडे टाइम में मेरी गैल जो का मेरा विकास भाई है, यो तक खास रबा की सब बकवास है। है बापू के सिर पर कर्जा मैंने सारा चुकाना है, जन्म लिया गरीब घर में मैंने, उनका बेटा बन गया सारा फर्ज निभाना है। मेरी मेरा किस्मत पर कोई जोर नहीं, मैंने अपनी किस्मत खुद बनानी है। रुपये थोड़े कम कमा लो, मैंने कोई दिक्कत नहीं मेरे भाई, ज्यादा मैंने इज्जत कमानी है। बहुत दुख देखे हैं मेरे माँ बाप ने, उन दोनों ने सलाम है। रह है मेरी जेब खाली, कोई बात नहीं मेरे लिए यह बात आम है। रह है मेरी जेब खाली, कोई बात नहीं मेरे लिए यह बात आम है। इवे लिखू हूँ थोड़ा अच्छा बुरा, कल ठीक भी लिखूंगा।
मेरा सपना है जी दिखण का, बाबू थोड़ा हा टाइम दे, एक दिन उड़ा भी दिखूंगा। थैंक यू, धन्यवाद।